Hello and welcome to Nico Original News Stories. It's a Wednesday. Do remember to watch our bulletin every Monday, Wednesday and Saturday on Nico's mobile app, on Nico's Facebook page and on Nico's YouTube channel. Today's bulletin is a special bulletin focused on the issue of high-speed internet in Andaman and Nicobar Islands. Let's start with the coronavirus updates. 3 new cases of coronavirus was detected in Andaman and Nicobar Islands recently. There are 50 active cases of COVID-19 in the islands now. Altogether, 100 cases have been detected in the islands from the start, out of which 50 have recovered with 0 deaths. Let's start with the story on high-speed internet in Andaman Nicobar Islands. Chennai Andaman and Nicobar Islands Submarine Optical Fiber Cable Project is an ambitious project of Government of India to connect the remote Andaman and Nicobar Islands with the rest of the world through better telecom services. Kani Submarine OFC was conceptualized to reduce the dependence of the islands on the expensive satellite bandwidth and to provide affordable and better connectivity to the islanders. The project is sponsored by the Universal Service Obligation Fund and the implementing agency of the project is BSNL. Initially, BSNL had promised to commission the bandwidth through Kani OFC in April, and after multiple extensions, BSNL had finally announced the commissioning of bandwidth on July 1, 2020 with revised data tariffs. But here we are. Today is 1st of July 2020 and it's about evening now. No news of upgraded speed has been reported. Nico had inquired about the progress of migration from satellite medium to Kani OFC from the CGM today. Let's hear in what the CGM has to say. Hello. Hello. Yes sir, good morning sir. Tarun here from ANI News sir. Tarun Boni. Sir, is the migration proceeding sir now? As per the plan? Migration of Kani OFC sir? Delhi say there is some procedural hitch. Okay. Okay, so abhi, aapko thoda bandwidth to abhi jyada hi milega. Ji. But, ye plan ke vishay mein there is some procedural hitch is there. From Delhi, they asked us to wait. Okay. And so, for mobile data also, sir? This month mein ho jayega. Okay. For mobile data also same, sir? Apart from broadband? Haan, aapko abhi se data... Jee. Data speed to badh gaya hoga. Okay. But wo plan ke vishay mein there is some procedural hitch. Okay. So, data speed will increase, sir? Not yet announced the bandwidth. Okay. Sorry, the cost of using the rent for the submarine cable, the rental abhi tak announced nahi hua. Okay. So uska thoda uske wajah se is mahine mein ho jayega. Okay. But speed will increase from today, right? Yeah, more or less. Okay. Sure. Thank you, sir. Thank you so much. What has been done so far to provide better telecom services to the people of Andaman and Nicobar Islands by the BSNL? Mr. Jijit Ray, the spokesperson of Bharatiya Janata Party, has been instrumental in pushing for high-speed internet in Andaman and Nicobar Islands. Let's hear what he has to say on the failed promises of BSNL. आज जो CGM से आपका बातचीत हुआ, मैं भी उसका recording सुना है. Recording सुनने के बाद मुझे बड़ा दुख होता है कि जब सरकार ने DOT ने आपको tariff 1 जुलाई से लागू करने के लिए आपको पत्र भेज दिया, tariff final हो गया है. तो आप उसको लागू करना है. बैंडविड्थ के प्राइस गवर्नमेंट डिसाइड करेगा, जब डिसाइड करेगा गवर्नमेंट ने ये दोनों कंसीडर करके टैरिफ फिक्स किया होगा. जब ये दोनों गवर्नमेंट एंटिटी है, आज नहीं तो कल आपको जो रेट फिक्स होगा आपको पे करना है. लेकिन आप जनता के साथ क्यों खेल रहा है? आप डेली कुछ ना कुछ अलग अलग स्टेटमेंट आता है आपका. पहले आपने कहा कि मार्च में शुरू होगा, फिर अप्रैल में शुरू होगा, फिर आपने कहा कि सरकार से अभी तक कोई क्लियरेंस नहीं है. सरकार का क्लियरेंस आ चुका है, सरकार ने कह दिया है कि आपको एक तारीख से लागू करना है. बैंडविड्थ का प्राइस डिसाइड होता रहेगा. आप सिर्फ आप उनके वार्तालाप से ऐसा लग रहा है मुझे कि वो जनता के इमोशंस के साथ खेल रहा है और जनता को इस अंडमान में जनता आपके प्रति बहुत रोष है और हम लोग इसको बहुत सीरियसली ले रहे हैं और हम लोग इसके ऊपर जरूर कार्रवाई करेंगे और आपको इमीडिएटली टैरिफ चेंज करना है. आपने कहा है कि आप बैंडविड्थ स्पीड इंक्रीज करेंगे.
बिना टैरिफ चेंज के आप स्पीड इंक्रीज करेंगे तो बिल कौन देगा? प्राइस इतना ज्यादा बिलिंग हो जाएगा कि लोगों को अपना घर बेचना पड़ेगा। ये कोई तरीका नहीं होता है। आपको एक जिम्मेदारी पोस्ट दिया गया, जिम्मेदार जगह में आप उस जिम्मेदारी को निभाइए, नहीं तो फिर बहुत ही गलत हो जाएगा। द वॉइसेज ऑफ द कॉमन मैन इन अंडमान नेवर रीचेस द अथॉरिटीज, बट नाउ इट्स इम्पोर्टेंट दैट पीपल स्पीक अप। लेट्स लिसन टू व्हाट मिस्टर सौरभ सूर्यवंशी हैज टू से। आज अंडमान निकोबार का जनता के साथ एक बहुत ही बेहुदा मजाक किया गया है बीएसएनएल अंडमान निकोबार टेलीकॉम सर्कल द्वारा, जिसके हेड है सीजीएम बीएसएनएल। अभी कुछ दिन पहले आपको याद होगा निको ने एक एडवर्टाइजमेंट, एक इंटरव्यू लिया था, उसमें खुद सीजीएम साहब ने बोला था कि 1 जुलाई से हम ऑफिशियली ओएफसी को इन एंड अराउंड पोर्ट ब्लेयर लॉन्च कर रहे हैं। तो इस बात पे मैं कुछ चीजें, अपना जो कुछ पर्सनल व्यूज है वो कुछ रखना चाहता हूं। ये है कि आज से 2 महीने पहले अप्रैल में सीजीएम साहब ने किसी पेपर में इंटरव्यू दिया था कि ये ओएफसी को विद इन अ वीक और टू लॉन्च कर दिया जाएगा, बट वो वीक और टू आज तक नहीं आया है। टिल डेट वो वीक और टू ही है, भगवान जानता है वो वीक और टू किस साल के अंदर आएगा। दूसरा, फिर उसके कुछ दिन बाद एक रेडियो प्रोग्राम में सीजीएम साहब ने बोला था कि सितंबर तक इसको लॉन्च नहीं किया जा सकता है, रीजन स्टेट करते हुए कुछ। फिर आज से कुछ दिन पहले निको को इन्होंने कहा कि 1 जुलाई से लॉन्च करेंगे, और आज फिर अपने बाकी तीनों स्टेटमेंट्स को कॉन्ट्राडिक्ट करते हुए एक नया स्टेटमेंट बीएसएनएल सीजीएम साहब ने दिया कि हम बैंडविड्थ थोड़ा बहुत इंक्रीज करेंगे, बट प्लान्स हमारा वही रहेगा जो शुरू से था, नए प्लान्स हम नहीं लेके आएंगे अगला, और उसको लेके आने में हमें 1 महीना और चाहिए। तो यहां एज अ जनरल पब्लिक मेरा सवाल ये है कि जब आपके पास प्लान्स तैयार नहीं थे तो कल तक व्हाट्सएप में जो ब्रॉडबैंड और मोबाइल डेटा के लिए पैम्पलेट्स बीएसएनएल के निकल के आ रहे थे वो सब किस बेसिस पे बनाए गए, और उसमें क्लियरली लिखा भी हुआ है कि दिस वुड बी द चार्जेस वेल एनफोर्स फ्रॉम 1/7/2020। तो ये अगर अब इनका स्टेटमेंट है कि हमारा बैंडविड्थ चार्जेस फिक्स नहीं हुआ, उस पर भी यही सवाल है कि सेंट्रल गवर्नमेंट से अगर आपका बैंडविड्थ चार्जेस फिक्स नहीं हुआ तो आपने टैरिफ कैसे बनाया, और टैरिफ बनाया भी तो बनाया, आप उसको 1 अगस्त कर देते, आप 1 जुलाई 2020 से कैसे उस चीज को इम्प्लीमेंट करने वाले थे। सेकेंड चीज, हम अंडमान के लोग आज से कई साल से बीएसएनएल के कस्टमर्स रहे हैं, बट हमको कभी बीएसएनएल के तरफ से कोई रिलैक्सेशन नहीं मिला किसी भी चीज के मामले में। इनका टैरिफ ज्यादा है, डाटा कम है। 1750 रुपए में हमको 25 GB डाटा अंडमान में आज के दिन में मिल रहा है। 25 GB डाटा के लिए हमको 1750 रुपीज, मतलब ऑल ओवर इंडिया से कई गुना ज्यादा रेट, और ये डेली, मतलब आप समझो हर महीने का 1750 रुपए, आप 10 महीने का 17,500 रुपए भर रहे हैं, और उसमें आपको मिल कितना रहा है, 250 GB डाटा। ये रेट्स, इनका बिहेवियर, इनका एकदम नेग्लिजेंस पब्लिक के तरफ। हर जगह गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कुछ ना कुछ छूट देती है लोकल लोगों के लिए, कुछ ना कुछ स्कीम्स निकालती है, बट बीएसएनएल का उल्टा है। इनका जो स्कीम आता है ये पब्लिक वेलफेयर के जगह पब्लिक को लूटने का होता है बेसिकली। आप देखेंगे, ये बोलने में बड़ा खराब लगता है, बट हम लोग अपने आप को लुटवा भी रहे हैं क्योंकि हमारे पास ऑप्शन नहीं है। बीएसएनएल के अलावा और कोई ब्रॉडबैंड सप्लायर है नहीं, ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी देने वाला नहीं है, तो हमको बीएसएनएल के पास जाना ही है कि भैया आप हमारा जेब काटो लेकिन हमको इंटरनेट तो दो। और अभी रिसेंट जो ये चल रहा है, एक इशू चल रहा है कि बैंडविड्थ हम इंक्रीज करेंगे, डेटा इंक्रीज नहीं करेंगे, डेटा इंक्रीमेंट में 1 महीना लगेगा। तो मेरा ये एक क्वेश्चन है कि आप जब प्रिपेयर्ड ही नहीं थे तो आपने वो पैम्पलेट्स पब्लिश ही क्यों करवाए जिससे लोगों को एक फेक प्रोमिस मिला? आप बार बार फेक प्रोमिसेस क्यों कर रहे हैं? आप एक प्रोपागेंडा क्यों चला रहे हैं? हर हफ्ते, हर दूसरे महीने, हर हफ्ते आपका अलग अलग स्टेटमेंट होता है, हर दूसरे हफ्ते में आपका स्टेटमेंट चेंज हो जाता है। आप अपने आप को स्टेबल क्यों नहीं करते? अगर आपको जनवरी में लॉन्च करना, आप एक टाइम दे देंगे ना पब्लिक को कि हाँ भैया जनवरी तक नहीं कर सकते हम, जनवरी से ही लॉन्च होगा, पब्लिक अश्योर्ड हो जाएगी, बट जनवरी में आपको देना। आप आज बोल रहे हैं कल होगा, कल बोल रहे हैं परसों होगा, और ये कल कभी नहीं आ रहा आपका। तो हमारा मैटर ऑफ कंसर्न यही है कि पब्लिक के साथ इस तरह का बार बार ये खेलना क्यों किया जा रहा है? रीजन क्या है? आप खुल के सामने क्यों नहीं आ रहे? आप अपना प्रॉब्लम क्यों नहीं बता रहे? टेक्निकल चीजें होती हैं, टेक्निकल चीजें हैं,
टेक्निकल ग्लिचेस है, टेक्निकल ग्लिच को दूर करने के लिए ही आप सीजीएम, आप एक टेलीकॉम सर्विस के ऑफिसर हैं। अगर आप वो चीज भी नहीं कर सकते हैं तो फिर वो उसके लिए जनरल पब्लिक नहीं रिस्पॉन्सिबल है। इधर आप अपने काम को करने में नेग्लिजेंट है या आप इंटेंशनली इस चीज को कर रहे हैं, ये दो में से कोई एक ही चीज है। ये एक एलिगेशन ही है। अब ये चीज तो शायद अंडमान का हर आदमी के फीलिंग में है कि बीएसएनएल इज नॉट ट्रस्टवर्दी, हर बार स्टेटमेंट चेंज करना, हर बार एक नया डेट देना। अभी भी मेरे को तो डाउट ही है कि ये अगले एक महीने में भी चालू करेंगे कि नहीं। मेरे को तो लगता है इनका अगले 2-3 साल भी पार हो जाएगा, वो केबल भी शायद पता नहीं इनका क्या है क्या नहीं है, इन्हीं को पता है कि सही है कि क्या गलत है। इनका झूठ बार बार सामने आ रहा है, हर कोई इस चीज के लिए धीरे धीरे बीएसएनएल के अगेंस्ट होने वाला है। और जिस तरीके से बीएसएनएल चल रहा है, कोई प्राइवेट प्लेयर अगर आ गया कल को और उसने बीएसएनएल से सस्ता अपना टैरिफ दे दिया, बीएसएनएल से अच्छा सर्विस दे दिया, आप हमारे से ये चीज लिख के ले लीजिए, बीएसएनएल को कोई पूछने तक नहीं जाएगा, इतना खराब इनका सर्विस है। देयर आर सेवरल पीपल हु वांट्स टू स्पीक अप नाउ, लेट्स हियर फ्रॉम द टू यंग एंड डायनामिक यूथ ऑफ द आइलैंड्स। सभी अंडमान में सबको पता है ये जो ओएससी प्लान है इसको लेके लोगों के बीच कितना ज्यादा एक्सपेक्टेशन था, और राइट फ्रॉम लॉकडाउन ये डेट्स मतलब टेंटेटिव डेट्स दे ही रहे थे कि एक हफ्ता में हो जाएगा, एक महीने में हो जाएगा, और लोग वेट भी करते रहे। तो फाइनली जब 1 जुलाई का एक एग्जैक्ट डेट आया तो लोगों के बीच बहुत एक्सपेक्टेशन था, लेकिन 1 जुलाई आज हो गया, लेकिन फिर भी बीएसएनएल की तरफ से आज कुछ मतलब जो एक्सपेक्टेड चीज था वो हुआ नहीं। प्रॉब्लम ये है कि बीएसएनएल की तरफ से कोई करेक्ट एडिक्वेट न्यूज भी नहीं है। उन लोग का कोई ऑफिशियल उनका ट्विटर हैंडल है, लेकिन वो ट्विटर हैंडल से लोगों को कुछ इन्फॉर्मेशन कन्वे नहीं होती, वो सबसे बड़ा इश्यू है। और आज ये भी बोले कि मतलब स्पीड इंक्रीज हो जाएगा, लेकिन जो टैरिफ प्लान है वो पुराना ही रहेगा। जैसे कि ले लीजिए मेरा पर मंथ 50 GB का प्लान था, तो अगर स्पीड इंक्रीज होता है तो 50 GB कोई भी तरह से एडिक्वेट नहीं रहेगा। और इन लोग जो पहले दिए थे वो भी मतलब ठीक था वो प्लान, लेकिन अभी वॉल्यूम सीजीएम ये भी बोलते हैं वॉल्यूम इंक्रीज करेंगे, लेकिन अभी बोलते हैं कि 50 GB रहेगा करके, तो उसमें से बहुत प्रॉब्लम आएगा। और सबको पता है कि मोबाइल डेटा यहाँ पे कितना स्पीड है, जिसकी वजह से हम लोग गवर्नमेंट का जो मैंडेटरी प्रोटोकॉल है कि सबको आरोग्य सेतु ऐप यूज करना है, वो यहाँ का लोग नहीं कर पाते। तो ये सारा जो भी प्रॉब्लम्स है वो बीएसएनएल को एड्रेस करना चाहिए, एटलीस्ट उनके तरफ से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस तो रखना चाहिए जहाँ पे लोगों का जो बेसिक डाउट्स है उसको क्लियर किया जाए, एक परफेक्ट और ऑफिशियल न्यूज दिए जाए इसको। नहीं सही बात है कि लाइक जो डिस्कस किया गया था कि 1 जुलाई से उन लोग नेट का स्पीड बढ़ाएंगे, मोर ओवर द टॉक्स अबाउट कि उन लोग जो ओवरऑल डाटा का उन लोग का प्लान्स है उसको चेंज करेंगे। मेरा एक्चुअली मेन इश्यू है डाटा प्लान्स को लेकर, क्योंकि मेरा डाटा प्लान्स लाइक स्पीड अभी लाइक माइन्यूटली बड़ा तो है जरूर, वो सही बात है, बट उसके बाद भी अभी का जो डाटा प्लान है वो एकदम एंशियंट है। एंड लाइक हम लोग वो प्लान का द्वारा आज का जनरेशन या ये थोड़ा यंगर लोग या आजकल आज के डेट में सब लोग यंगर जनरेशन बोलना तो कोई लाइक दिमाग का बात नहीं है, बट आज के डेट में जितने भी लोग हैं सब इतना नेट यूज करते हैं कि 50 GB या 25 GB पर मंथ उनके लिए कुछ भी नहीं है। इवन सबके मैं जितने लोगों को भी जानता हूँ, मेरा फ्रेंड से लेके सब लोग का प्लान जो था वो विद इन 15 days to 20 days खत्म हो गया उसके वजह से। और उसी मतलब द मेन प्रॉब्लम इज कि उन लोग बिल्कुल कम्युनिकेट नहीं करते हैं, सब कुछ एकदम लास्ट मोमेंट में बोलते हैं कि ऐसा होगा ऐसा नहीं होगा, वो चीज लोगों में और डिस्ट्रेस लेके आता है, लोग मतलब और उसको लेके परेशान हो जाते हैं कि इन लोग और आगे क्या करेंगे क्या होगा, दैट इज द मेन इशू। उन लोग को एक्चुअली जैसा लाइक माई फ्रेंड मेंशन किया कि एक कॉन्फ्रेंस रखना चाहिए और उन लोगों को सब कुछ सही सही बताना चाहिए कि क्या इश्यू हो रहा है, उन लोगों का क्या प्रॉब्लम हो रहा है, वो हम लोग को बताए तो बेटर होगा। और ये चीज बहुत टाइम से चले आ रहा है इसलिए लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि ये कभी भी शुरू होगा। दिस थिंग हैज टेकन ओवर 2-3 ईयर्स ऑफ द पीपल्स टाइम,
और उसके बाद भी अभी भी कुछ नहीं चल रहा है। और आज के डेट में इवन जैसे कि मैं लाइक कॉलेज मेनलैंड में पढ़ता हूँ, तो वहाँ पे सब लोग ये एक्सपेक्ट करते हैं कि हम क्लासेस ऑनलाइन करेंगे, हम प्रोजेक्ट्स भेजेंगे, वो सब कुछ भी करना बहुत ही डिफिकल्ट हो चुका है। उसके वजह से लाइक उन्हें कुछ भी हो जो बोला है उसके हिसाब से करना चाहिए, या फिर लोगों को सब कुछ सच सच बताना चाहिए। Islanders are now fed up with the attitude of BSNL. There are no clear communications, the employees feed the public with rumors, and their social media accounts are dormant. Let's hear what Mr. Tarun Singh has to say. जब से ये pandemic शुरू हुआ है, obviously मार्च से हम ये चीज सुनते आ रहे हैं कि मार्च में opening वाला होना था, फिर delay हो गया, फिर उन्होंने बोला कि project is on time, जून जुलाई तक हो जाएगा, अब जुलाई आ गया है। अभी कुछ दिन पहले आपके ही माध्यम से हमको पता चला कि फर्स्ट की भाई 1 तारीख से ये प्लान स्टार्ट हो रहा है, तो आप क्राउड रिस्पांस भी देखिए, पीपल वेर वेरी एक्टिव कि चलिए अब फाइनली हो रहा है, बिकॉज सबको वो डाउट था कि कभी ना कभी बीएसएनएल फिर धोखा देगी, तो पीपल वेर वेरी एक्साइटेड अबाउट इट, खुश थे कि आ जाएगा। अब सडनली ये बोलना कि नेट का बैंडविड्थ इंक्रीज हो जाएगा बट प्लान चेंज नहीं होगा, आपको भी अच्छे से पता है, मुझे भी अच्छे से पता है कि बैंडविड्थ आएगा, यू कंजम्पशन बढ़ेगा, बिल आएगा। हमने तो यहाँ तक का बिल देखा, कुछ बिल्स हमारे पास भी आए थे, हमारे पास तो उनमें 52,000 36,000 ऐसे बिल्स आए थे। इनफैक्ट मेरा खुद का बिल आया 10,000 रुपए का एक महीने का। तो बेसिक आइडिया वॉज टू चेंज द प्लान। स्पीड तो हमें अच्छा मिल रहा है अभी, वी वेरी फ्रेंड, ठीक ठाक मिल रहा है, पहले से बेटर, बट वो भी ठीक नहीं है क्योंकि कुछ जगह ग्लिचस है, हर सेक्टर पे नहीं मिल पा रहा है। तो अगेन वी आर वेरी डिप्रेस्ड, अब ये वापस से यही चीज हो गया, अब ये फिर डेट देंगे और अब हम उस डेट पे कैसे भरोसा करेंगे, उस डेट पे वो स्टार्ट होगा। तो वी आर हाईली डिसअपॉइंटेड विद दिस, होप कि बीएसएनएल इस चीज को सुने और इस चीज पे एक्ट करे जितनी जल्दी हो। और ये क्या टेक्निकल ग्लिच है कि आपको टैरिफ प्लान चेंज में माइग्रेट करने में इतना प्रॉब्लम हो रहा है? टैरिफ प्लान तो आपके क्लॉज के हिसाब से चलना चाहिए था, जो क्लॉज में एग्रीड होने के बाद आपने इसको लॉन्च करना था, अब आप लॉन्च कर रहे हो, टैरिफ प्लान नहीं चेंज कर रहे हो, फिर बिल आएगा, फिर स्पीड के बाद बिल आएगा। तो देर इज सम मोनोपोली हैपनिंग जिसके बारे में प्रॉपरली हम लोग को नहीं बताया जा रहा है। तो होप सो कि वो जल्दी सॉर्ट आउट हो। अब और एक महीना फिर जाने वाला है, बिलिंग साइकिल चेंज नहीं होगा, आपने बोला वो तो नहीं होगा, ऑब्वियस सी बात है। तो वॉट एवर इट इज, बीएसएनएल से खुशी नहीं मिल रही है एंड लुक्स लाइक देर इज बीन समथिंग हैपनिंग विद द एडमिनिस्ट्रेशन जिस चीज को डिले कर रहा है प्रोसेस। वी हैव कम टू द एंड ऑफ टुडेज बुलेटिन। वी एट निको होप दैट एवरीवन इन द आइलैंड्स गेट टू एंजॉय फास्ट एंड अफोर्डेबल इंटरनेट सून। Download the Nico app, subscribe to our YouTube channel and follow our Facebook page for the latest Andaman and Nicobar Island news stories. Also share our bulletin with your friends and family. We will see you on Saturday. Thank you.